हम इस वक्त पहुंच चुके हैं रास्ते में, और ये हैं भाई साहब भाई रंजीत सिंह उर्फ लंडा, और ये हमारे भाई गुरपाल सिंह जो इस टाइम बहुत ही ज़्यादा इनकी तबीयत बिगड़ चुकी है और नहीं वाले हैं, और इनका आखिरी समय चल रहा है। और ये हैं बलजीत सिंह बल्लू। चश्मे साले तो पहले ही ला ले। मरीज बलजीत सिंह उर्फ बिल्ला, गुरपाल सिंह उर्फ मरीज। ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਸਫ਼ਰ ਬਾਰੇ ਕੀ ਵਿਚਾਰ ਦੇਣਾ ਚਾਹੋਗੇ? ਦੇਣੇ ਘੜੀ ਕਰੋ ਜੋ कितने वाला चाय वाला कितने भैया 20 रुपए कप है और ये बड़ा पाव 50 रुपए। ये तो भाइयां। हेलो रंजीत, व्हाट डू यू वांट टू से अबाउट दिस? हाँ, क्या कहना चाहेंगे आप? अभी तो कुछ नहीं मिला, बाद में कहेंगे। बाद में कब कहोगे? He is saying that we will discuss about it when we will return from our trip. Ranjit is very shy person. Yeah, he's very shy person, I think. Every time I ask him Any question? any question. ਸਾਡੇ ਸਿਰ ਤੋਂ ਨੰਗੇ ਨਹੀਂ। ਇੱਥੋਂ ਨਾ ਕਰੀਏ ਇੱਥੋਂ।